अस्सलाम वालेकुम जी, मैं वहीद और आप मुझको देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पिजन लवर से। सुनाए सब दोस्त कैसे हैं? मैं अपने जितने भी दोस्त हैं अपने चैनल पर, मेरे जितने भी दोस्त हैं मैं उनको अपने चैनल पर वेलकम करता हूं। जी दोस्तों, आज एक मादा का जो है ना आपको शौक़ करवा रहा हूं, जो है ना सुबह की उड़ी थी तो इस वक्त जो है बैठने के करीब है। आपको शौक़ करवाते हैं जी मादा का। ये मादा जी सुबह की जो है ना परवाज़ के बाद आज शाम के 6:00 हो चुके हैं। तो अब ये बैठ रही है, बैठती है तो आपको नज़र आएगी कि इसने परवाज़ की है या कि नहीं की है जी। ये मेरे घर के उमरीड कबूतर हैं जी, सिल्वर कड़ी वाली मादा है। आज दिन के वक्त टेम्परेचर भी काफ़ी था और शाम का टाइम हो गया है, बादल और मौसम जो है ख़राब हो रहे हैं। ये बैठ गई जी मादा। जाल से इसको नीचे किया है। सामने जितने भी हैं बादल जो है ना आ रहे हैं, मौसम ख़राब हो रहा है, ठीक हो गया है, घर बैठ गई है जी मौसम की खराबी से पहले। ये जाल के अंदर आ गई है जी, मज़ीद इसको पकड़ते हैं अंदर चल कर जी। काफ़ी जो है ना चर्बी पिघली है। बड़े दिनों से ये जो है ना मादी परवाज़ कर रही है। कुछ ही देर के बाद जो है ना तूफ़ान पहुंच रहा है हमारे पास जी, बादल भी गरज रहे हैं। कबूतर जब उड़ कर आता है तो उसकी जो है ना थोड़ी बहुत केयर करनी पड़ती है, तभी जाकर जो है आगे उड़ते हैं। तूफ़ान के आने से पहले कबूतरों के जाल के अंदर कर देते हैं।
को नोक लगवा रहे हैं। ओहो यही ना कर रहे, अभी दोबारा आएगी। बस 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 बस। जी दोस्तों, आपने देखा मादी किस तरह बैठी।